रुपया ले रहे 10-20 रुपया नाश्ता खा के 50 रुपया भाड़ा न ले भाड़ा का एक मिला रात में कैसे जाए तब चला ठीक है पूरा हिसाब काट के कदम पैसा दे माल बचा करो का गिनती करे का पेट को करना तो मेरे वाले पैसा माइनस कर दिया वगैरह मान लो 500 वाला तो था तो नहीं है 500 वाला नहीं है कलो वाले को मान लो भैया जोड़ा था किसने बताया जोड़ा था उनका तो 25 रुपया होता पाई कितना है 5400 रुपया रहता क्या काम कर रहा है कितने मिला भैया गेट बंद कर दे बंदर हवा दरवाजे बंद कर